मेरे मालिक से एक सड़ा हुआ बदबूदार गंध आ रही थी और वो गर्भवती थी। मैं गर्भवती हूं। तुम्हें इसके बारे में क्या पता था? मुझे उसका सिर उसके पेट पर टिकाना अच्छा लगता था। मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था कि ईवा के जादुई थैले में, जहां बच्चा तैयार हो रहा था, अंदर क्या चल रहा होगा। मैं बस यही चाहता था कि वो मेरी तरह दिखे। समय तेजी से बीता और ईवा का बच्चा होने वाला था। जब बच्चा पैदा हुआ तो मैं स्तब्ध रह गया। मैंने इतना सुंदर जीव पहले कभी नहीं देखा था। लेकिन ईवा से आती सड़ी हुई गंध अब भी बनी हुई थी। पक्का था 2 दिन बाद ईवा ने उल्टियां करना शुरू कर दिया। डॉक्टर ने कहा कि यह सिर्फ वायरल इंफेक्शन है, इसलिए हमने ज्यादा ध्यान नहीं दिया। जब तक कि एक सुबह ऐसा नहीं हुआ। जब मैं ईवा के साथ ट्रेकिंग पर गया तो वो अचानक गिर पड़ी। मैं बेबस भौंकता रहा जब तक कि एक राहगीर ने हमें नहीं देखा और ईवा को अस्पताल ले जाया गया। कभी कभी मुझे अपने होने से नफरत होती है। जब मैंने ईवा को फिर देखा तो मैं उसे पहचान भी नहीं पाया। वो सड़ी हुई गंध और भी तेज थी। मुझे पता था कि वो मर रही है। दिन हो या रात, मैं उसके पास ही रहा। शैतान ईवा को लेने आ रहा था, लेकिन उसे पहले मुझसे गुजरना होगा। जब बाकी लोग जागते तभी मैं अपनी पहरेदारी छोड़ता। मैं कुछ नहीं कर सकता था, बस अंदर ही अंदर दुखी होता रहा। उस रात ईवा ने मुझसे कहा कि अब उसे कोई डर नहीं है। उसने मुझसे बच्चे का ध्यान रखने को कहा। फिर उसने मेरा सिर सहलाया और नींद में ही शांतिपूर्वक इस दुनिया से चली गई। अगले दिन मैंने सबको जाते हुए देखा। मैं बिस्तर के पास गया, ईवा की पुरानी टोपी मुंह में उठाई और महसूस किया जैसे वो कभी गई ही नहीं। डेनी ने अपनी पत्नी को खो दिया था और वो टूटने की कगार पर था। रात में मैं डेनी के साथ दौड़ने गया ताकि उसका दुख हल्का हो, लेकिन अब मैं बूढ़ा हो गया था और उसका साथ नहीं दे पा रहा था। सड़क पार करते समय मुझे एक कार ने टक्कर मार दी। ये मेरी ही गलती थी। मुझे अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टर ने डेनी से कहा कि मैं मौत के बहुत करीब से वापस आया हूं और ये मेरी किस्मत है कि मैं बच गया। कुछ समय बाद छोटी ईवा का 9वां जन्मदिन आया, लेकिन अब मुझमें उसके साथ जश्न मनाने की ताकत नहीं थी। भले ही मैं आगे के जन्मदिनों पर तुम्हारे साथ न रहूं, तुम्हें खुश रहना होगा। मुझे महसूस हो रहा था कि मेरा समय आ गया है। कहते हैं सभी कुत्ते इंसान बनकर वापस नहीं आते, सिर्फ वही जो तैयार हों। मैं तैयार था। डेनी ने मुझे थामे रखा और हम आखिरी दौर देखते रहे, बिल्कुल वैसे ही जैसे 10 साल पहले मैं पहली बार उसके पास आया था। मुझे उसे छोड़ने से डर लग रहा था। आखिरकार डेनी मुझे लाल फेरारी में बैठाकर खाली रेस ट्रैक पर आखिरी बार तेजी से ले गया। मैंने कभी भी इतना खास महसूस नहीं किया था। मैं चाहता था कि हम हमेशा यही रहें, हमेशा उनके साथ रहें। तेज चलाओ डेनी, तेज चलाओ।